यूट्यूब के सभी दर्शकों को नमस्कार। आज आप मेडिकल मंत्रा में जिस दवा के बारे में जानेंगे वो है एस्कोरिल एलएस सिरप। इसका कॉम्बिनेशन लीवोसल्बुटामॉल, एमरॉक्सोल, गुआफेंसिन के साथ आती है। अगर आपको खांसी में बलगम बहुत ज़्यादा आता है, आपको खांसी बहुत तेज़ आती है, उसमें कफ बहुत ज़्यादा आ रहा है, उसमें इस सिरप का बहुत ही अच्छा रोल है। ये सिरप ग्लेनमार्क कंपनी की आती है। ये सिरप आपको इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर पे, किसी भी केमिस्ट पे आसानी से मिल जाएगी। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल मेडिकल मंत्रा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।